दोस्तों, मेरा नाम है लोहार मोइनुद्दीन। तो आज हम आए हैं ये शेड के पतरे फिट करने। हमने जो काम रखा था ये तो स्ट्रक्चर पूरा तैयार हो गया है। अब ये जो पाउडर कोटेड पतरे हैं ये फिटिंग होएंगे। तो जैसे जैसे फिट हो रहे हैं वैसे वैसे मैं तुमको बताऊंगा। फिटिंग चालू हो गया है पतरे। ये पूरे में लगेंगे। तो ये पतरे सब फिट हो गए।